फ्रेंड्स ये देखिए 2 ब्रश बढ़ा दिए इसके, रोलर के साथ में था, इसको कुछ नहीं बाहर की तरफ खींचा तो बैठ गए आराम से दोनों को। 2 ब्रश खींच सकते दोनों हाथ से, इसमें बैठ जाते, कुछ लगाने की जरूरत नहीं है। अब ये बच गए 2 ब्रश फिल्डो वाले। इसको क्या करेंगे, स्प्रिंग से वायर से इस स्प्रिंग को पीछे खींच लेंगे और ऐसे बैठेंगे। इसको वायर से स्प्रिंग जो है रेडिंग स्प्रिंग को पीछे खींचना पड़ेगा। सेम ऐसे उसी टाइप का देखिए, जो इसका स्प्रिंग है ये दिख रहा आपको, इसको मतलब इस तरह से इसको बाहर खींचेंगे। एक भी स्क्रूड्राइवर से आ जाता है, बट स्क्रूड्राइवर से कभी कभी निकल जाता है जोर से खींचने से, तो इसको वायर डालेंगे इसके अंदर, बाहर खींचेंगे और इसको इसमें कट में बिठा देंगे। हो गया, तब कुछ